इलाहाबाद हाई कोर्ट ग्रुप सी जूनियर असिस्टेंट का जो रिक्रूटमेंट है वो प्रोसेस में है। इसका जो टियर 1 या प्रीलिम्स एग्ज़ाम हुआ था 5 जन को, उसका रिजल्ट आया था 5 फरवरी को। और उसका जो टियर 2 या फिर स्टेज 2 है, जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो है कल 5 मार्च। जिसका एग्ज़ाम होगा उनको इंटीमेशन और एडमिट कार्ड का जो नोटिफिकेशन ऑलरेडी आ गया होगा वो डाउनलोड हो रहा है। आप डाउनलोड कर सकते हैं एप्लीकेशन में डाल कर, वो कोई बड़ी बात है नहीं। तो एडमिट कार्ड जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे आ गया है, तो दिख रहा होगा। मैं इसकी डिटेल्स भी बताऊंगा, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि मैंने पिछली बार भी ये एग्ज़ाम दिया था, मेरा 2-3 नंबर से रह गया था उस समय। तो इसमें आप देख सकते हैं पहले 100 में से 73 आए थे जो क्वालिफाइंग, जो जिसके बाद आपको लिखा हुआ है स्टेज क्वालिफाइड फॉर स्टेज 2, ठीक है। उसके बाद मैंने ये एग्ज़ाम दिया था, तो आप देख सकते हैं मेरी टाइपिंग सही थी, तो फिर मुझे ऑलमोस्ट पूरे नंबर मिले थे। तो टोटल लगभग 123, लेकिन इट वाज शॉर्ट ऑफ द फाइनल कट ऑफ। तो ये पूरा प्रोसेस होने के बावजूद मेरा रह गया था। हालांकि मेरा कहीं और सिलेक्शन हो चुका था, लेकिन मैं देता रहता हूँ क्योंकि आई एम लुकिंग फॉर समथिंग इन माई ओन सिटी। तो एडमिट कार्ड ये है जो आ चुका है, जिनका होगा वो आ चुका होगा। तो इसमें ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि हिंदी की टाइपिंग स्पीड है 25 वर्ड्स पर मिनट और इंग्लिश की है 30 वर्ड्स पर मिनट, ये पता होना चाहिए, राइट। इसके अलावा टाइपिंग प्रैक्टिस ऑलरेडी कर ली होगी, लेकिन नहीं की है तो उसका आखिरी में आप एक तो ट्रायल कर सकते हैं, ठीक है। देखो मेरे पास तो ये टाइपिंग एक वो है, जो भी आप सॉफ्टवेयर के लीजिए, लेकिन सबके पास ये होगा नहीं, तो इसमें मैं करूँगा नहीं अभी। इसका एक और ऑल्टरनेटिव है। तो जिनके पास वो सॉफ्टवेयर नहीं है वो क्या कर सकते हैं, ऑनलाइन बस टाइप करो टाइपिंग हिंदी टाइपिंग स्पीड या हिंदी टाइपिंग प्रैक्टिस इन, बस गूगल पे टाइप की कुछ ना कुछ आ जाएगा। तो मैं यही यूज़ करता हूँ, तो आप ये यूज़ कर सकते हैं। तो मैं टाइप करके भी दिखाऊंगा, देख सकते हैं आप ये कैसे किया जाता है। तो मैंने सब डिसेबल वगैरह कर दिया है, 1 मिनट का लगाया, 1 मिनट कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो आप इसको देख भी सकते हैं कि कैसे होता है ये, क्योंकि कई लोगों को हिंदी टाइपिंग नहीं आती है, लेकिन मैंने सीख ली, तो आप कोई भी सीख सकता है। बहुत मेहनत भी नहीं करनी पड़ती, थोड़ी दिन 1-2 मिनट टाइप करो हर दिन, हो जाएगा। उसके बारे में मैं बताऊंगा, लेकिन आप देखिए कैसे होता है ये। तो देखो यार, मैं शुरू कर रहा हूँ और आप लोग देख सकते हो कैसे होता है। बस होने वाला है, आप लोग जस्ट हैंग ऑन। तो आप देख सकते हैं अच्छी खासी स्पीड है, 34 के आसपास है, ठीक है। और 25 मांगी गई है। मेन चीज़ इसमें एरर वगैरह नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इसमें नंबर जुड़ते हैं। जैसे आप देख सकते हैं कि इसमें नंबर जुड़ते हैं आपके। स्टेज 2 में जो भी आया है फाइनल स्कोर जो भी होता है, जैसे ये 73 दिख रहा है ना इसमें, और फिर इन दोनों का ऐड करके ये 122 बनता है, ये दिख रहा है। तो एरर नहीं होना चाहिए और टाइपिंग स्पीड भी पूरी होनी चाहिए। तो बहुत पेशेंस से करना होता है। होपफुली जिनका भी एग्ज़ाम है, ऑल द बेस्ट टू यू, एंड होपफुली आपका एग्ज़ाम जरूर निकलेगा। और किसी को कोई क्वेरी हो तो पूछ सकते हैं आप।